guys, how are you? Welcome back. This is Sushil Kumar in front of you. And in this video, you will learn 10 MCQs with me with your previous knowledge. So as you have learned each and everything about the fractions in the previous video, right? If you have not seen the first video of this fractions, so you first must watch that video so that you can do these questions properly, right? So let's start with question number one. So first question is, which of the following is a decimal fraction? कौन सा इनमें से फ्रैक्शन जो है वो डेसिमल फ्रैक्शन है? So dear students, few questions are based on the fraction or that definition only. So there is no calculation. Now here is no calculation. This question is based on purely on definition of the decimal fractions only. If you know the definition of this decimal fraction, you can do this. Otherwise, you cannot. So what is the decimal fraction? You first memorize that. If you have not seen the previous video, fraction part one, then must see that. Then you come on this video. So a fraction whose denominator is a numerator, a number one followed by zero only. Yani ki ek aisa fraction jiska denominator one ke saath zeros wala number ho. Jaise ki 10, 100, 1000, lakh, 10 lakh, crore, like that only. One ke saath sirf zeros ho. So yahan pe aap dekhiye aisa kaun sa fraction hai jiske denominator mein one ke saath only zeros hain. So ye nahi, this nahi, this nahi, this nahi. So this is 10 only. So this is your answer. This is decimal fraction. Denominator mein aapke paas 10, 100, 1000, lakh, 10 lakh, crore, like that numbers hone chahiye. That fraction will be known as decimal fraction. So correct answer is this. 97 by 10 is your decimal fraction. Chaliye, let's move for the question number 2. So in question number 2, you memorize in your mind what is equivalent fraction. So two or more fractions are said to be equivalent if their simplest form is equal. So first of all, we will find their simplest form. So in question, it is given here 6 by 9. So 6 by 9, first of all, we will check that this given fraction is in the simplest form or not. Otherwise, if it is not, then we will convert into simplest form. So 6 and 9, there is common factor of 6 and 9 is 3. So we will divide both of them by 3. 3, 2 ja 6 and 3, 3 ja 9. So it is coming 2 by 3. Now we will check which of the following fractions given in the MCQs have the simplest form as 2 by 3. Right? So convert this into simplest form. Divide by 2. 2, 5 ja 10 and 2, 8 ja 16. It is coming 5 by 8. 5 by 8 is not equal to 2 by 3. Not equal to 2 by 3. 5 by 8 is in the simplest form and 2 by 3 is also the simplest form. They are not equal. Now, 14 by 20. So 2, 2, 7 ja 14, 2, 10 ja 20. It is coming 7 by 10. 7 by 10 is not equal to 2 by 3. B option is also not correct. Clear? Next. 8 2 ja 16 and 8 3 ja 24. It is coming 2 by 3. So it is equal to 2 by 3. Answer mil gaya aapko. That is C part is the correct answer. No need to check now D part. Clear? Let's move for the question number 3. Now see question number 3. Again the question number 3 is based on the definition only. There is no calculation in this question. You have to identify which one of the following fraction is vulgar fraction. So you must know the definition of vulgar fraction, right? So what is the definition of vulgar fraction? A fraction whose denominator is not a number one followed by zero or zeros. Not likha hai aapke paas. Yani ki fraction ka denominator one ke saath zeros wala number nahi hona chahiye. Agar one ke saath zero wala number hoga, to fraction kaun sa hoga? That will called decimal fraction. Aur agar one ke saath zero wala number nahi hoga, to wo vulgar fraction hoga. ठीक है? So यहां देखिएगा 100 1 के साथ 0 वाला number, तो ये कौन सा fraction हुआ? This is decimal fractions, right? Decimal fraction. And this is 1 के साथ 0 नहीं है, मिल गया आपको vulgar fraction. ये vulgar fraction हुआ मेरा. ठीक है? Now 1 के साथ 0, this is also decimal fraction. 1 के साथ 0, this is also decimal fraction. So आपसे vulgar पूछा है, only one fraction is vulgar fraction. This is your correct answer. Clear? So if you have, again I will say you, अगर आपने fraction part 1 basic introduction वाला video नहीं देखा है, तो पहले देख लीजिएगा.
आप लर्न करिए 10 टाइप्स ऑफ फ्रैक्शंस कौन से हैं, उनके डेफिनेशंस को पढ़िए, नोट करिए, समझिए, देन विल कम ऑन दिस दिस वीडियो, देन यू विल आंसर बिफोर मी फॉर दिस एमसीक्यूज। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 के लिए। सी क्वेश्चन नंबर 4, 3/2, 1/7 एंड 1/9 आर द एग्जांपल्स ऑफ, यानी कि ये तीनों फ्रैक्शंस जो हैं वो इनमें से किस टाइप की फ्रैक्शन के एग्जांपल हैं, राइट? देखिएगा, क्या ये तीनों लाइक फ्रैक्शंस हैं? व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ लाइक फ्रैक्शन? लाइक फ्रैक्शन का डेफिनेशन है, इफ द डिनोमिनेटर ऑफ टू और मोर फ्रैक्शंस आर सेम देन दे फ्रैक्शंस आर कॉल्ड लाइक फ्रैक्शंस। तो क्या यहां पे सबका डिनोमिनेटर सेम है? नहीं, बिल्कुल सेम नहीं है, इसका मतलब वो लाइक फ्रैक्शन तो है नहीं। क्रॉस, फर्स्ट पार्ट रॉन्ग हो गया, ए ऑप्शन इज इनकरेक्ट। अच्छा, उसके बाद आते हैं यूनिट फ्रैक्शन। यूनिट फ्रैक्शन का डेफिनेशन क्या होता है? अ फ्रैक्शन व्होज न्यूमरेटर इज वन ओनली इज कॉल्ड यूनिट फ्रैक्शन। तो क्या यहां पे सबका न्यूमरेटर वन है? नो, इसने पूछा है दिस दिस एंड दिस आर द एग्जांपल्स ऑफ, तो ये दो तो ठीक है बट दिस इज रॉन्ग हो गया। सो इसका मतलब यूनिट फ्रैक्शन भी नहीं है। इसने कहा है कि एक ऐसा वर्ड सेलेक्ट करो जो इन तीनों फ्रैक्शंस के लिए सूटेबल हो, तो यहाँ पे यूनिट फ्रैक्शन नहीं बोल सकते हम, बिकॉज इसके लिए यहाँ पे न्यूमरेटर वन नहीं है। सो मेरा यूनिट फ्रैक्शन नहीं हो सकते तीनों, मुझे तीनों के लिए आंसर देना है। नाउ अनलाइक फ्रैक्शन, यस दे आर अनलाइक फ्रैक्शन बिकॉज देयर डिनोमिनेटर इज डिफरेंट, सो दिस इज करेक्ट आंसर। क्या वो प्रॉपर फ्रैक्शंस हैं? नो, दे आर नॉट प्रॉपर फ्रैक्शंस, बिकॉज यहाँ पे देखिएगा न्यूमरेटर इज ग्रेटर देन द डिनोमिनेटर, तो ये क्या हो गया, ये मेरे पास 3/2 क्या है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। सो दे ऑल आर नॉट प्रॉपर फ्रैक्शंस, ये दोनों प्रॉपर हैं बट ये वाला प्रॉपर नहीं है, दैट्स व्हाई ये आंसर भी आपका रॉन्ग हो गया। क्लियर? सो यू मस्ट लर्न द डेफिनेशंस सो दैट यू कैन आंसर दीज टाइप ऑफ क्वेश्चंस परफेक्टली विद 100% कॉन्फिडेंस, राइट? चलिए क्वेश्चन नंबर 5 के लिए आगे बढ़ते हैं। सी क्वेश्चन नंबर 5 क्या है दोस्तों, विच ऑफ द फॉलोइंग इज इररिड्यूसिबल फ्रैक्शन। नाउ मेमोराइज द डेफिनेशन ऑफ इररिड्यूसिबल फ्रैक्शन, अ फ्रैक्शन दैट कैन नॉट बी रिड्यूस्ड फर्दर, जिसको हम फर्दर रिड्यूस नहीं कर सकते, मीन अ फ्रैक्शन इन द सिंपलेस्ट फॉर्म इज कॉल्ड इररिड्यूसिबल फ्रैक्शन। यानी कि मैं फिर से एक्सप्लेन करता हूं, इफ ए बाई बी इज अ फ्रैक्शन एंड एचसीएफ ऑफ A and B is equal to 1 only, then the fraction A by B will be said irreducible fraction. Clear? So, देखिए यहां पे कौन सा फ्रैक्शन है जिसको हम फर्दर रिड्यूस नहीं कर सकते, दैट विल बी आर आंसर। ठीक है, यहां पे नोट भी हो सकता है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन इरिड्यूसिबल फ्रैक्शन, ऐसा भी हो सकता है, ध्यान से क्वेश्चन पढ़िएगा। ठीक है, सो देखिए नाउ 68 and 102, डेफिनेटली ये दोनों जो है वो this is not my irreducible fraction because this is also even number, this is also even number, they both are divisible by 2 also, so when we will divide by 2 we will get 2 se divide kiya 34 and 2 se divide kiya 51, now again they both are divisible by 17, 17 2 ja 32, 17 3 ja 51, right? So always remember, when you are going to reduce a fraction, अगर आपको ऐसा question given है कि reduce the following fraction and और ऐसा question given है find the simplest form of the given fraction, तो वहां पे जो common factor होगा जो दोनों numerator and denominator को divide करेगा वो in most of the cases आपको prime number मिलेगा, जैसे कि 13, 11, 17, 19, 23, 29 and 31, 37, 41, 47 लाइक दैट, आप इन नंबर्स पे मैक्सिमम कोशिश करिए। क्लियर? सो देखिएगा, और लास्ट ईयर जो बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन था वहां पे 41 जो था वो आपका कॉमन फैक्टर था, 41 दोनों को डिवाइड कर रहा था, तो बच्चा 41 तक पहुंचता है डिवाइड करते हुए, इसलिए उसको टाइम लग जाता है, बट उसका भी एक ट्रिक है, देखिएगा हम बताएंगे। देखिए अब यहाँ पे फिर दोनों किससे डिवाइड हो रहा है, देखिए नाउ दे बोथ आर नॉट इवन, दिस इज इवन दिस इज ओड नंबर, सो 42 और 63 किसके नंबर में आते हैं, इस 7 की टेबल में आता है, 7 6 जा 42 एंड 7 9 जा राइट 63, नाउ दे बोथ आर डिवाइड बाय 3 आल्सो, 3 2 जा एंड 3 3 जा, क्लियर? नाउ दे बोथ आर डिवाइड बाय 19, 19 3 जा 57 एंड 19 5 जा 95, ओके? नाउ
दे बोथ आर डिविजिबल बाय एनी नंबर और नॉट? नो, बिकॉज अगर आपके पास तीन ऑप्शन में आपको पता लग गया कि दे आर सिंप्लीफाइड, वी आर सिंप्लीफाइंग दीज थ्री फ्रैक्शंस, हम इनको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, इसका मतलब इसने कहा था इनमें से कौन सा फ्रैक्शन इररिड्यूसिबल है, तो आपका डी ऑप्शन क्लिक हो गया कि डी हम इसको फर्दर रिड्यूस नहीं कर सकते। वैसे भी 41 जो है वो प्राइम नंबर है, तो 41 के दो ही फैक्टर हैं, 41 एंड 1 ओनली, क्लियर। सो 41 ऊपर आपका 38 है तो पॉसिबल नहीं है, राइट। सो दिस इज माई करेक्ट आंसर, दिस फ्रैक्शन इज इररिड्यूसिबल फ्रैक्शन, वी कैन नॉट रिड्यूस दिस फ्रैक्शन फर्दर, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 के लिए। सी नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 आपके पास क्या है, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग फ्रैक्शन लाइज बिटवीन 3/5 एंड 5/7। सो फोर ऑप्शन आपके पास है दोस्तों, इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं आपके पास, ठीक है। अगर वैल्यू कुछ भी हो, अगर कुछ भी इस तरह से यहां पे फ्रैक्शंस गिवन हो, तो भी आपके पास दो मेथड हमेशा रहेंगे। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो स्पेसिफिकली डिजाइन किए होते हैं, तो उसमें आपके पास मोर देन टू ऑप्शंस भी हो जाते हैं, बट दो मेथड तो हमेशा रहेंगे आपके पास। देखिए सबसे पहले फर्स्ट मेथड की बात करते हैं, दोनों ही मेथड को आराम से समझ लीजिए, जो आपको अच्छा लगे उसी को आप अडॉप्ट कर लीजिए, क्लियर। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इन दोनों फ्रैक्शंस को 3/5 आपके पास है, इसको डेसिमल में कन्वर्ट करिए, और उधर आपके पास है 5/7, तो उसको भी डेसिमल में कन्वर्ट कर लीजिए, क्लियर। तो 3/5 को जब आप डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, जब आप 3 को 5 से डिवाइड करेंगे, टेबल नहीं जा रहा है ऑब्वियसली, यू विल पुट हियर 0, अपनी तरफ से 0 लगा रहे हैं, तो आप यहां पे डेसिमल लगाएंगे, 5/6 = 30, यानी कि ये हो गया आपका 0.6, और ये बन जाएगा आपका सिमिलरली, आप 0 अपनी तरफ से लगाएंगे तो यहां पे आपके पास आएगा 0.7 ओनली, सिर्फ 0.7 ओनली, वन डिजिट ले लीजिए, अगर जरूरत पड़ी हमें उसके बाद तो हम नेक्स्ट डिजिट फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। और 5/3 तो आपका टर्मिनेट हो जाता है 6 पे, इसको आगे ये तो आगे जाएगा ही नहीं, बट 5/7 में आगे टर्मिनेट नहीं हो रहा है, तो अगर जरूरत पड़ी हम देख लेंगे। अब देखिए, अब 1/1 इन सबको कन्वर्ट करिए डेसिमल में, 2/5 क्या होगा दोस्तों, 2/5 होगा 0 अपनी तरफ से फिर लगाएंगे, तो 0.54 = 20, तो क्या 0.6 और 0.7 के बीच में आपका 0.4 आने वाला है? नहीं आने वाला है, 0.4 तो छोटा हो गया 0.6 से, सो ऑप्शन ए आपका रॉन्ग हो गया। चलिए अब देखते हैं दूसरा ऑप्शन, 9/12, अब 9 को 12 से डिवाइड करेंगे, फिर से आपके पास प्रॉपर फ्रैक्शन, यानी कि आपको 0 अपनी तरफ से लगाना पड़ेगा, 90 बनेगा, और फिर आपका टेबल जाएगा, सॉरी ये जो आपका था कोई बात नहीं, आप इसको 12 रख लें, सो ये जाएगा 7 पे, 12/7 = 84, देखिएगा डिटेल से कर लेते हैं, 9 को आपने 12 से डिवाइड किया, 0 अपनी तरफ से लगाया, 0/7 = 84 हो गया, फिर 6 फिर 0 अपनी तरफ से लगाएंगे, तो अब आपके पास जाएगा 5 पे, टेबल जा रहा है 60, क्लियर, तो ये 0.575 हो गया। अब यहां पे देखो 0.7 0.7 एक एक डिजिट मैच हो गया है ना, तो हमें इसका नेक्स्ट डिजिट फाइंड आउट करना पड़ेगा। अब इसका नेक्स्ट डिजिट फाइंड कर लीजिएगा, ऐसा कई बार हो जाता है, और हो सकता है समटाइम्स आपको सेकंड डिजिट फाइंड भी ना करना पड़े, क्योंकि देखिए अगर इसके बाद 0.76 आ जाता है तो ये नंबर इनके बीच में हो गया, ठीक है। हम चेक कर लेते हैं, 5/7, 5 को आपने डिवाइड किया 7 से, तो 0 अपनी तरफ से लगाया, तो 7/7 = 49, और 1/0, अब टेबल 1 पे जा रहा है, 7 आया, और उसके बाद आगे फर्दर ये चलता रहेगा, 3 और छोड़ दीजिए, यानी 0.71 आ रहा है ये, तो यानी 0.75 जो है वो 0.71 से बड़ा हो गया, यानी बाहर जाएगा इससे, इन दोनों के बीच में नहीं आने वाला, इसका मतलब आपका ये ऑप्शन भी रॉन्ग हो गया, क्लियर। आप इस तरह से माइंड में डिवाइड भी कर सकते हैं, ये मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूं, ठीक है ना। जैसे आपने यहां किया 7/8 को, 70 बनेगा, टेबल कहां पे जाएगा, टेबल जाएगा 8/8 = 64, बिकॉज ऊपर 70 बन रहा है, तो 8/8 = 64 चला गया, देखो आपको डिजिट देखते ही पता लग गया, 0.8 इज ग्रेटर देन 0.71, आगे जा रहा है, बाहर जा रहा है, इन दोनों के मिडल में नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये भी रॉन्ग हो गया, तो ये मेरा आंसर हो जाएगा, नन ऑफ दिस तो है नहीं, तो यही मेरा आंसर होगा। कन्वर्ट करके देख लीजिए क्या बन रहा है आपके पास, यहां बनेगा दोस्तों 130 है ना, ये रहे आप, ये है आपके पास 13 को आपने डिवाइड करना है 20 से, राइट। एक और भी तरीका है कि आप इसको 5 से मल्टीप्लाई कर लो, दैट इज ऑल्सो अ गुड मेथड। कैसे करें देखो,
दोनों तरफ 5 से मल्टीप्लाई कर लिया, ये बना मेरे पास 65 और ये बनेगा मेरे पास 5 से किया तो 100. नाउ यू कैन कन्वर्ट दिस फ्रैक्शन इनटू डेसिमल डायरेक्टली, दिस इज डेसिमल फ्रैक्शन बन गया आप मेरे पास. तो टू जीरोस हैं तो 0.65. तो आप देखिए दोस्तों 0.65 यहां बीच में होगा, 0.65 क्लियर, 0.65 0.6 से बड़ा है, 0.7 से छोटा है. तो हमें नंबर मिल गया, मीन दिस इज माय करेक्ट आंसर. क्लियर, सो ये मेरा तरीका था हर एक नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट करके देखने का. देखिए कुछ बच्चों को डेसिमल वाला मेथड अच्छा लगता है, कुछ बच्चों को क्रॉस मल्टीप्लाई मेथड अच्छा लगता है. तो हम चलते हैं अब क्रॉस मल्टीप्लाई मेथड पे. चलिए आगे बढ़ते हैं इसी क्वेश्चन के दूसरे मेथड के साथ. नाउ सी नेक्स्ट मेथड, ओनली आपको मल्टीप्लाई करना है, डेसिमल का झंझट खत्म करेंगे उसमें. देखिएगा कैसे, मेथड नंबर टू में सबसे पहले मैं क्या करता हूं, 4 कॉलम बना लेता हूं. ठीक है, अब मेरे अच्छा उससे पहले आपको ये भी चेक करना है कि क्या ये दोनों फ्रैक्शन ऑर्डर में लिखे हैं, यानी ये छोटा होना चाहिए ये बड़ा होना चाहिए. अगर नहीं है तो आप इसको पहले लिख दो, इसको बाद में लिख दो. ठीक है ना, बट यहां पे आप चेक कर पा रहे हैं, जैसे क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे 7 × 3 = 21 राइट, एंड 5 × 5 = 25. सो इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन बड़ा हो गया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना. 3 को 7 से किया तो 3 ऊपर है, पहले 3 को 7 से किया 21 और इधर 5 को इससे किया 25. जो ऊपर वाला है उसकी साइड नंबर लिखना है, ऊपर वाले को मल्टीप्लाई किया ना 3 को 7 से किया 21 तो इधर लिखा और इधर लिखा 25. तो 25 बड़ा, इसका मतलब ये फ्रैक्शन बड़ा हो गया. ठीक है, यानी ऑर्डर में लिखा है दोनों को, यानी पहले छोटा फिर बड़ा लिखा हुआ है. बस ये भी आपको चेक करना होगा, कहीं मैं अगर पहले छोटा लिख दूंगा फिर बड़ा लिख दूंगा तो आपका क्वेश्चन पूरा का पूरा फॉर्मेट चेंज हो जाएगा. तो आप उसको पहले ऑर्डर में चेंज कर लेंगे. अब देखिए, अब मैं केस ए मानता हूं, ए ऑप्शन आपका है 3/5, 2/5 और 5/7. ठीक है, मैंने मान लिया कि ये जो फ्रैक्शन है वो इन दोनों फ्रैक्शंस के बीच में आ रहा है. मान लिया मैंने कि ये जो फ्रैक्शन है वो इन दोनों के मिडल में आने वाला है, यही पूछा है ना, एक बार मैं मान लेता हूं. ठीक है, अब देखिए सेकंड वाला मानते हैं हम, बी ऑप्शन 3/5, 9/12, 5/7 राइट. अब चेक कर लेते हैं हम एक बार, इसको सोल्व करते हैं. अब कैसे करना है आपको, मल्टीप्लाई करना है, ऊपर वाले को मल्टीप्लाई करना है नीचे वाले से. क्या लिखेंगे, 3 × 5 = 15, 5 × 2 = 10, ऊपर वाला 2 × 7 = 14, 5 × 5 = 25. अब दोस्तों ये बताइए, क्या ये सभी जो नंबर्स हैं, क्या ये नंबर असेंडिंग ऑर्डर में है, मतलब स्मॉलर टू ग्रेटर है, नहीं है. पहले 15 आया फिर कम हो गया 10 है ना, फिर 14 आ गया बढ़ गया, फिर 25 बढ़ गया, यानी यहां पे मेरा ऑर्डर खराब हो गया. सो ये फ्रैक्शन इन दोनों के बीच में नहीं आ सकता. क्लियर, इस तरीके से आपको चेक करना है. चलिए बी पार्ट चेक कर देते हैं. पहले न्यूमिरेटर को मल्टीप्लाई करना है, 3 × 12 = 36 आ गया मेरे पास. अब इस 5 को करो 9 से, 5 × 9 = 45, देन हो गया ये मल्टीप्लाई. अब इस वाले 9 को इससे करना है, ठीक है, 9 × 7 = 63, अब इस वाले 5 को करना है 60. ये देखो 36 आया, ठीक है, फिर 45 बढ़ गया, ठीक है, 63 बढ़ गया, बिल्कुल ठीक है, बट फिर 60 कम हो गया, यानी कि ऑर्डर में नहीं है, तो मतलब रॉन्ग हो गया. अब चलिए 7/8 मान लेता हूं मैं, कैसे, 3/5, 7/8, 5/7. क्लियर, अब पहले न्यूमिरेटर उठाइए, इस न्यूमिरेटर को मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, 3/8 = 24, ठीक है. अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, 7/5 = 35. अब करेंगे 7 को 7 से, 49. अब करेंगे इस 5 को इससे, 40. फिर से देखिए यहां पे ऑर्डर खराब हो गया, 49 के बाद 40 आ गया, इसका मतलब ये भी नहीं है. बचा कौन सा, यही पार्ट बचा, इसको भी प्रूव कर लेते हैं. 3/5, 13/20 और ये 5/7. इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं. और ऐसे क्वेश्चन में जहां पे ये पूछा हो विच ऑफ द फॉलोइंग, जिस भी क्वेश्चन में, तो आप मेरा ये एडवाइज रहेगा कि डी ऑप्शन से उठा के काम करें. ठीक है, अक्सर सी और डी में से आंसर आपका बच जाता है, तो आपको दो ऑप्शन सोल्व नहीं करने पड़ते, आपको एक ही ऑप्शन सोल्व करना पड़ेगा, या फिर हो सकता है पहले में ही आपको आंसर मिल जाए. अब देखिए यहां मल्टीप्लाई करते हैं, 3 × 20 = 60 क्लियर, और 13 × 5 = 65. अब 13 × 7 =
91, 20 इंटू 5 100 हो गया। देखिए 60, उसके बाद 65 उससे ग्रेटर है, फिर 91 उससे ग्रेटर, 100 उससे ग्रेटर, आपका असेंडिंग ऑर्डर बन रहा है, तो असेंडिंग ऑर्डर यहां फॉलो हो रहा है, इसका मतलब ये करेक्ट हो गया, यानी कि इन दोनों फ्रैक्शंस के बीच में ये फ्रैक्शन आएगा, क्लियर। तो यहां से आपका फिर से डी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। ठीक है दोस्तों, समझ आ गया, आई होप कि आपको दोनों मेथड अच्छे से समझ आ गए होंगे, एक बार खुद ऐसा क्वेश्चन ट्राई करिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 7 के लिए। सी क्वेश्चन नंबर 7 इन फ्रंट ऑफ यू, द फ्रैक्शनल रिप्रेजेंटेशन ऑफ 0.75 नंबर इज, दिस इज अ डेसिमल नंबर एंड यू हैव टू कन्वर्ट इनटू फ्रैक्शन, राइट। सो आपको फोर ऑप्शंस गिवन है, यू हैव टू सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस। सो दोस्तों थोड़ा सा कैलकुलेशन है यहाँ पे, देखिए 0.75 इज इक्वल टू क्या होगा आपके पास, 75 बाय 100। व्हाई 100 इन द डिनोमिनेटर, बिकॉज देर आर टू डेसिमल प्लेसेस, देर आर टू डिजिट्स आफ्टर द डेसिमल, इनको हम कहते हैं डेसिमल प्लेसेस। सो यहाँ पे टू डेसिमल प्लेस है तो यहाँ पे टू जीरोस लगेगा। नाउ कन्वर्ट इनटू सिंपलीफाइड फॉर्म, आपके पास 75 बाय 100 अगर ऑप्शन में है तो भी आप वो आंसर सेलेक्ट ना करें डायरेक्टली, पहले आप इसको सिंपलीफाइड फॉर्म में कन्वर्ट करें। दे बोथ आर डिविजिबल बाय 25, और पहले आप 5 से कर सकते हैं, फिर अगेन फिर 5 से कर सकते हैं, दैट इज योर चॉइस। सो 25 3 जा 75 एंड 25 4 जा 100, सो आंसर आपके पास आ गया 3/4। सो देखिएगा आंसर 3/4, यानी सी पार्ट इज माय करेक्ट आंसर, क्लियर। ऑलवेज कन्वर्ट इनटू सिंपलेस्ट फॉर्म आफ्टर रिमूविंग द डेसिमल, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 के लिए। सी क्वेश्चन नंबर 8 आपके पास क्या है, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दिस इज। देखिए व्हेन 0.72 रिप्रेजेंटेड इन फ्रैक्शनल फॉर्म, अगर इसको हम फ्रैक्शनल फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे, फ्रॉम द डिफरेंस ऑफ इट्स न्यूमिरेटर टू डिनोमिनेटर विल बी, न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर एंड न्यूमिरेटर का डिफरेंस क्या होगा आपको ये बताना है। सो वेरी फर्स्ट यू हैव टू कन्वर्ट दिस इनटू फ्रैक्शनल फॉर्म, 0.72 इज इक्वल टू हाउ मेनी डेसिमल प्लेसेज आर देयर, टू डेसिमल प्लेसेज आर देयर, मीन 72 बाय 100 यू विल राइट। ओके, अगर दोस्तों आप यहां पे जाके डिफरेंस निकालेंगे, अगर इसको सिंपलीफाइड फॉर्म में नहीं करेंगे तो आपका आंसर रॉन्ग हो जाएगा। जैसे अगर सपोज किसी मेरे दोस्त ने ये कर दिया कि जी लो डेसिमल रिमूव हो गया, फ्रैक्शन कन्वर्ट हो गया, तो अब हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर माइनस न्यूमिरेटर डिफरेंस निकाल लेते हैं और ये 28 आ गया, तो मेरा ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। नहीं, बिल्कुल आपका ए ऑप्शन रॉन्ग हो गया, बिकॉज आपने फ्रैक्शन को सिंप्लीफाइड फॉर्म में नहीं किया। सो दिस आंसर इज रॉन्ग, ये रॉन्ग हो गया। अब हम इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में करते हैं। देखिए दे बोथ द नंबर आर डिविजिबल बाय 4, 4 से डिवाइड हो रहे हैं, या फिर आप 2 टाइम्स 2 2 से कर दीजिए, पहले आपने 2 से किया फिर आपने 2 से किया। देखिए मैं भी कर देता हूं, ठीक है, पहले आप यहां 2 से करेंगे, 2 3 जा 6 और 2 6 जा 12, फिर 2 से किया 50 आ गया। अगेन दे आर बोथ डिविजिबल बाय 2, फिर से डिवाइड कर दीजिए, 2 से किया 18 और 2 से किया 25, राइट। नाउ दिस इज इन द सिंपलेस्ट फॉर्म, दिस इज इररिड्यूसिबल फ्रैक्शन, नाउ वी कैन नॉट रिड्यूस इट फर्दर, वी कैन नॉट सिंपलीफाइड इट्स फर्दर, एचसीएफ ऑफ 18 एंड 25 इज 1 ओनली, ठीक है, समझ आ गया। सो नाउ वी विल फाइंड द डिफरेंस, कैसे, देखिए 25 माइनस 18 द आंसर विल बी 7, ओके, सो 7 mean C is your correct answer, okay? So ध्यान रखिएगा यहां पे आपको difference नहीं निकालना है। देखिए by choice this 28 is given in the option और सबसे पहले वही given है, but this is wrong answer I will say, clear? So पहले आप simplified form में convert करेंगे, फिर आप उसका difference निकालेंगे, clear? चलिए आगे बढ़ते हैं question number 9 के लिए। See next question, again one more question based on the definitions of the given fractions. देखिएगा 3/5, 1/7 and 2/9 are the examples of, ये कौन सी fractions के example हैं? अब देखिए दोस्तों ध्यान से 1/1, सबसे पहले देखिए क्या ये unit fraction के example हैं? What is the definition of unit fraction? Their numerator should be 1, but यहाँ पे 3 है, तो इसका मतलब wrong हो गया, unit fraction नहीं है, A option is incorrect. उसके बाद देखिए लाइक फ्रैक्शंस, अब देखिए लाइक फ्रैक्शन क्या होता है दोस्तों, जिन फ्रैक्शंस के डिनोमिनेटर सेम होते हैं, सेम नंबर होता है, वो फ्रैक्शंस लाइक होती हैं। क्या यहां पे सबके डिनोमिनेटर सेम है? नहीं है बिल्कुल, तो लाइक नहीं है, राइट। अनलाइक फ्रैक्शंस, यस दे आर अनलाइक बिकॉज देयर डिनोमिनेटर इज डिफरेंट,
बिकॉज देयर डिनोमिनेटर इज डिफरेंट, सो वो लाइक फ्रैक्शंस अनलाइक फ्रैक्शंस हैं, क्लियर। अब देखिए प्रॉपर फ्रैक्शंस, क्या ये सभी प्रॉपर फ्रैक्शंस हैं? चेक करिए 3/5, हाँ, न्यूमरेटर स्मॉल है, डिनोमिनेटर बड़ा है, प्रॉपर। 1/7 प्रॉपर, 2/9 प्रॉपर, प्रॉपर, ये भी ठीक है। इसका मतलब बोथ सी एंड डी आर करेक्ट ऑप्शंस, यानी कि मेरा आंसर होगा ई पार्ट यहाँ पे, ठीक है, जिसमें दोनों ही करेक्ट हो जाएंगे। यानी कि यहाँ पे आप इसको नहीं करेंगे टिक, इसको नहीं करेंगे टिक, आप यहाँ पे ई को सिलेक्ट करेंगे। अगर ये 4D पे है तो ई को, इसको सिलेक्ट करेंगे, बोथ सी एंड डी आर करेक्ट ऑप्शंस, ठीक है। तो ये सभी फ्रैक्शंस क्या हैं? अनलाइक फ्रैक्शंस भी हैं और प्रॉपर फ्रैक्शंस भी हैं, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 के लिए। नंबर 10 आपके पास क्या है? व्हाट फ्रैक्शन ऑफ टू होल 1/2 आवर्स इज 120 मिनट्स। सो देखिए यहां पे आपको पता करना है कि अगर हम टू होल 1/2 आवर्स और 120 मिनट्स का फ्रैक्शन निकालेंगे तो वो क्या फ्रैक्शन आने वाला है, और ये भी आपको देखना है कि व्हाट फ्रैक्शन ऑफ दिस इज दिस मिनट। इसका मतलब 120 मिनट्स आपको ऊपर रखना है, न्यूमिरेटर में रखना है, ठीक है। तो सबसे पहले 2 होल 1/2 आवर्स को मिनट्स बनाना होगा, बिकॉज दिस इज इन द मिनट्स, देयर यूनिट शुड बी सेम टू फाइंड आउट द फ्रैक्शन। सो 2 होल 1/2 आवर्स का मतलब क्या हुआ दोस्तों? 2 इंटू 2 4, 4 प्लस 1 5 बाय 2 इंटू 60 कर दोगे तो ये मिनट्स बन जाएगा, राइट, बिकॉज 1 आवर कंटेन, 1 आवर हैज 60 मिनट्स ऑलवेज, राइट। सो 2 वन जा 230, 3 इंटू 5 ये बन गया दोस्तों 150 मिनट्स। अब आप देखिएगा, नाउ रिक्वायर्ड फ्रैक्शन यू विल फाइंड, रिक्वायर्ड फ्रैक्शन इज इक्वल टू 120 मिनट्स डिवाइडेड बाय 150 मिनट्स। जब यूनिट सेम हो गया तो आप उसको फ्रैक्शंस में पुट कर दीजिए, क्लियर। 0 टू 0 कैंसिल हो गया, 3 4 जा 12 एंड 3 5 जा 15, सो आंसर इज 4/5, यानी कि बी ऑप्शन मेरा करेक्ट आंसर हो गया, क्लियर। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे डजन का ऑप्शन भी हो सकता है, यहाँ पे सेकंड भी हो सकता है, आप इस टाइप के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए, यहाँ पे स्कोर भी हो सकता है। नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे क्वेश्चंस मैं आपको इंट्रोड्यूस करूंगा, राइट। सो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके और वीडियो को लाइक करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, लाइक और शेयर करना मत भूलिए। जय हिंद, जय भारत।